दोस्तों क्या आप जानते हैं हम इंसानों के अलावा यह दुनिया दूसरे जानवरों को कैसी दिखती होगी। हम इंसान दुनिया को कलरफुल देखते हैं, लेकिन कुछ जानवरों को यह दुनिया ब्लैक एंड व्हाइट दिखाई देती है। दोस्तों बिल्ली को यह दुनिया कुछ ऐसी दिखाई देती है, लेकिन बिल्ली को रेड और ग्रीन कलर दिखाई नहीं देता। बिल्ली केवल ब्राउन, येलो और ब्लू शेड में ही इस पूरी दुनिया को देखती है और बिल्ली को रात में इंसानों के मुकाबले 6 गुना ज्यादा दिखाई देता है और बिल्ली आसमान में इंसानों के मुकाबले ज्यादा तारों को देख सकती है। तो चलिए दोस्तों कमेंट करके बताइए हम इंसान कितने रंगों को देख सकते हैं।